सो हे गाइस, माय नेम इज रोहन मकवाना और आज हम रिव्यू करने वाला है ज़ेबरानुक के माउस एंड कीबोर्ड के कॉम्बो को। और ये गेमिंग कीबोर्ड है और वो भी एक बजट प्राइस रेंज का कीबोर्ड एंड माउस का कॉम्बो है। सो आपको इस वीडियो के अंदर सारे के सारे आंसर देखने को मिल जाएगा कि क्या आपको इस कीबोर्ड को बाय करना चाहिए या फिर बाय नहीं करना चाहिए। सो लेट्स बिगिन दिस वन। सो यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी की बात करो तो कंपनी ने यहाँ पे प्लास्टिक एज वेल एज मेटल को यूज़ किया है, यानी कि जो कीबोर्ड की चारों साइड है वो कंपनी ने मेटल फ्रेम को यूज़ किया है। तो मेटल क्वालिटी कंपनी ने काफ़ी अच्छी प्रोवाइड की है। जितने मैंने सोचा था कि नहीं यार मेटल अच्छा नहीं होगा, जो बिल्ड क्वालिटी होगी वो चिला चालू होगी, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। जो मेटल क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी कंपनी ने प्रोवाइड की है, वो भी एक बजट प्राइस रेंज के अंदर। और यहाँ पे प्लास्टिक की बात करें तो कंपनी ने कीबोर्ड के पीछे की साइड कंपनी ने प्लास्टिक यूज़ किया है। पूरा का पूरा प्लास्टिक है, मेटल नहीं है वहाँ पे। सो थोड़ा सा केयरफुल रहना होगा। अगर आपने इसको गिरा दिया तो मेरे हिसाब से थोड़ा सा टूट सकता है ये कीबोर्ड, बिकॉज प्लास्टिक ही रहता है, मेटल नहीं हो सकता कभी भी। बट स्टिल कंपनी ने जो प्लास्टिक यूज़ किया वो काफ़ी अच्छा है। ऐसा नहीं कि बहुत ही चीप क्वालिटी का है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस कीबोर्ड के अंदर जो प्लास्टिक है एज वेल एज मेटल है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का आपको इस कीबोर्ड के अंदर देखने को मिल जाता है। सो यस गाइस, आपको इस कीबोर्ड के अंदर बिल्ड क्वालिटी के अंदर आपको कोई भी दिक्कत नहीं आना चाहिए। मेरे हिसाब से जितनी इसकी प्राइस है उसके मुताबिक मेरे हिसाब से कंपनी ने काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी प्रोवाइड की है। तो मेरे हिसाब से ह्यूज थम्स अप है, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, स्पेशली बिल्ड क्वालिटी के अंदर। सो यहाँ पे हम कंफर्ट लेवल की बात करें तो कंपनी ने जो कीबोर्ड की कीज़ है वो काफ़ी सही तरीके से प्रोवाइड की है यहाँ पे, वो भी एक बजट प्राइस रेंज के अंदर। तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आना चाहिए। अगर आप साउंड सुनना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से मैं कुछ यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ, तो आप साउंड सुन लीजिए, बताइएगा कि कैसा लगता है। गेमिंग कीबोर्ड है तो आप सुन के बताइएगा। अगर आप गेमिंग प्ले करते हैं तो जो मैकेनिकल कीबोर्ड होता है वैसा नहीं है, बट क्लोज टू आपको देखने को मिल जाता है। सो यहाँ पे मैं आप मेरा नाम टाइप कर लेता हूँ। सो आई होप आपने सुन लिया होगा। सो हमें साउंड की बात करो तो वो इतना अच्छा नहीं है जैसा कि आपको मैकेनिकल कीबोर्ड का देखने को मिलता है, ऐसा नहीं है, बट क्लोज टू देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे दूसरी बात करो तो कीबोर्ड की यहाँ पे पीछे की साइड यहाँ पे 2 लेवल के स्टैंड देखने को मिल जाता है, एक बड़ा वाला है और एक छोटा वाला है, जो आपके कंफर्ट के हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं। और मेरी बात करूँ, मैं यहाँ पे डेली छोटा वाला यूज़ करता हूँ, बिकॉज बड़ा वाला थोड़ा बड़ा है तो आपका रेस्ट है वो दुखने लगेगा अगर आप बहुत ही ज़्यादा टाइपिंग करते हैं बड़े वाले स्टैंड को स्टैंड करने के बाद। तो मेक श्योर कि आप छोटा वाला यूज़ करें, बट स्टिल चॉइस आपका रहता है कि अगर आपको छोटा वाला यूज़ करना है या फिर बड़ा वाला यूज़ करना है। यहाँ पे ओवरऑल बात करें तो मेरे हिसाब से आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। टाइपिंग करते समय ऐसा नहीं होगा कि यार मैंने कोई भी की को टाइप किया और बहुत ही टाइम के बाद ये फीडबैक देता है लैपटॉप के अंदर, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। आप काफ़ी सही तरीके से आप इसको टाइपिंग कर सकते हैं। और मेरी बात करूँ तो मैं पर्सनली इस कीबोर्ड को मोबाइल ड्रॉप इन एंड नई वेबसाइट हमने लॉन्च की थी, उसका नाम है way2earnmoney.in। दोनों ही वेबसाइट के अंदर मैं पर्सनली इस कीबोर्ड को यूज़ करता हूँ आर्टिकल को टाइपिंग करने के लिए, और अब तक मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आई है टाइपिंग करते समय किसी भी प्रकार का। तो मेरे हिसाब से एक वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड हो सकता है, अगर गेमिंग के लिए बाय करना है तो भी और एक टाइपिंग के लिए बाय करना है तो भी आपको दोनों ही काम के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और यहाँ पे एक बात आपको ध्यान में रखनी होगी कि इसकी प्राइस 1000 रुपीज़ के आसपास है, और 1000 रुपीज़ के अंदर आपको एक माउस भी मिल रहा है एज वेल एक कीबोर्ड भी मिल रहा है, और वो भी गेमिंग कीबोर्ड है। टोटली गेमिंग नहीं है, बट थोड़ा सा क्लोज टू गेमिंग का वाइब देता है आपको। तो मेरे हिसाब से आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए इस कीबोर्ड के अंदर। सो यहाँ पे हमने बात कर ली है कीबोर्ड के बारे में, बट यहाँ पे बात नहीं की है माउस के बारे में। सो माउस की बात करते हो, यहाँ पे कीबोर्ड की और माउस की बिल्ड क्वालिटी एकदम सेम सी है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सो यस गाइस, बिल्ड क्वालिटी के अंदर कंपनी ने कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। माउस के अंदर सेम टू सेम है जैसे ही आपको देखने को मिल जाती है कीबोर्ड के अंदर। बट यहाँ पे मैंने एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम नोटिस किया है इस कीबोर्ड के अंदर, जो एक गेमर को ध्यान में रखना होगा, बिकॉज ऑफ इस प्रॉब्लम के बाद आप इस माउस को यूज़ नहीं कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से। सो मैंने यहाँ पे इस कीबोर्ड और माउस को 2 महीने पहले बाय किया था अमेजोन के अंदर से, और अराउंड 20 दिन तक ये कीबोर्ड और माउस प्रॉपरली परफेक्टली फाइन चला था, इनसे बटर स्मूथ चल रहा था। बट 20 दिन के बाद मैंने एक प्रॉब्लम नोटिस किया था, और वो था जो माउस के बीच में जो गोल गोल घूमता है ना, जो सर्कल होता है ऐसे, अगर आप ब्राउज़र कर रहे हैं तो आपको पेज के नीचे जाना है या फिर नीचे पढ़ना है तो आपको इसको घुमाना होगा और उसके बाद आप नीचे पढ़ सकते हैं, वैसा होता है। बट यहाँ पर अगर आपको इसको घुमाते हैं ना
तो बगी हो जाता है, कई बार ऊपर चला जाता है, कई बार नीचे चला जाता है। या फिर अगर आप इस सर्कल को नीचे ऐसे टैप करते हैं, की को टैप करते हैं, तो कई बार की है ना वो प्रेस ही नहीं होती, या फिर प्रेस होती तो 2 या फिर 3 बार ऑटोमेटिकली प्ले हो जाती है, या फिर ऐसा वर्क नहीं करता है प्रॉपरली। सो या ऐसा मैंने कुछ नोटिस किया, और गेमिंग के लिए बहुत ही घटिया है ये माउस। सुबह माउस के बारे में सोचना भी मत, कीबोर्ड काफ़ी अच्छा है, बट माउस है ना बहुत ही घटिया है गेमिंग के लिए। आई डोंट थिंक कि ये गेमिंग के लिए बना है कीबोर्ड माउस। सो या ऐसा मैंने कुछ नोटिस किया है। बट पबजी के अंदर आपको पता होगा तो किसी को कमांड देना है, फिर बातचीत करना है आपको टैक्स के थ्रू, देन आप इसको प्रेस करना पड़ता है, उसके बाद आपको सर्कल को घुमाना पड़ता है, उसके बाद आप चैट कर सकते हैं। बट ये साला वर्क ही नहीं करता तो बात कैसे करेंगे। सो ऐसा कुछ आपको देखने को मिल जाता है। माउस की बात कर ले तो जैसे कि आपको मैंने कहा था कि ये एक गेमिंग कीबोर्ड है, तो गेमिंग कीबोर्ड के अंदर आपको शॉर्टकट्स तो मिलने ही चाहिए। वैसे ही आपको कंपनी ने इसके अंदर काफ़ी सारे शॉर्टकट्स प्रोवाइड किए हैं। अगर आपको पढ़ना है कि इसके अंदर क्या क्या शॉर्टकट्स है, तो यहाँ पे आपको जो कीबोर्ड के साथ एक बुक आती है गाइड के लिए, वो आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आपको पढ़ना है कि क्या क्या है तो आप स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर पॉज कर लेना वीडियो को, आप पढ़ लेना। हम ज़्यादा इन डेप्थ में नहीं जाएंगे, क्या क्या शॉर्टकट्स आपको पता ही होगा अगर आपने प्रीवियसली कोई भी कीबोर्ड यूज़ किया है गेमिंग का। तो या टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आप पढ़ लेना, या फिर डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा अमेजोन की लिंक, तो वहाँ पर जाकर भी आप पढ़ सकते हैं, चॉइस आपका है। स्टिल आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ पे हम वायर क्वालिटी की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पे प्रमोट किया है कि इसका जो केबल है वो ब्रेडेड केबल है, यानी कि जो केबल क्वालिटी आपको अप टू द मार्क देखने को मिल जाएगी एज पर कंपनी। मैंने यहाँ पे ऐसा नहीं कहा कि इसकी वायर क्वालिटी बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अप टू द मार्क है, ऐसा नहीं कहा है। पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि इसकी वायर क्वालिटी है बहुत ही अच्छी नहीं, एवरेज क्वालिटी देखने को मिल जाती है। और कंपनी ने प्रमोट किया है इस कीबोर्ड को ब्रेडेड केबल के साथ। सो प्रमोट करती है कंपनी, तो कंपनी को जो वायर क्वालिटी वो अच्छी प्रोवाइड करनी चाहिए, बट ऐसा कंपनी ने किया नहीं। यहाँ पे ब्रेडेड केबल होने के बावजूद भी जो इसकी वायर क्वालिटी वो काफ़ी अच्छी नहीं है। सो मेक श्योर कि इस कीबोर्ड के वायर को आप थोड़ा सा केयरफुल तरीके से यूज़ करें, बहुत ही बेंड ना करें या फिर ऐसा ना करें, वरना इसके वायर टूट जाएंगे ना तो कुछ भी काम का नहीं रहेगा ये कीबोर्ड। सो मेक श्योर कि वायर क्वालिटी को काफ़ी सही तरीके से आप यूज़ करें। और दूसरी बात करो तो मेरे पास यहाँ पे मिवी का एक केबल है, ब्रेडेड केबल है टाइप सी वाला, और उसकी क्वालिटी देख लीजिए और यहाँ पे कीबोर्ड की वायर क्वालिटी देख लीजिए, आपको फ़र्क मिल जाएगा कि कीबोर्ड का वायर कैसा है और एक दूसरा जो ब्रेडेड केबल है वो कैसा है। सो मेक श्योर आप देख लीजिए और मुझे बताइएगा कि आपको कौन सा पसंद आएगा इन द कमेंट सेक्शन बिलो। बट मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि वायर क्वालिटी बहुत ही अच्छी नहीं है, ऐसा नहीं कि बहुत ही घटिया है, ऐसा नहीं कि बहुत ही घटिया है, ऐसा कुछ भी नहीं है, एवरेज काइंड ऑफ देखने को मिल जाती है। सो मेरे हिसाब से चल जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। सो या कुछ परेशानी वाली बात नहीं है यहाँ पे। सो यहाँ पे फाइनली बात कर लेते हैं कि क्या आपको माउस एंड कीबोर्ड को बाय करना चाहिए या फिर बाय नहीं करना चाहिए। तो मैं आपको डायरेक्टली कहूँगा कि जो कीबोर्ड है वो काफ़ी अच्छा, यानी कि वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड है अंडर 1000 रुपीज़। बट माउस के बारे में यहाँ पे सेम नहीं कह सकता, बिकॉज ऑफ माउस की जो मेरी एक्सपीरियंस है या फिर एक्सपेक्टेशन है ना वो काफ़ी हाई थी और सालों ने गोबर कर दिया। सो माउस के बारे में सोचना मत कि यार बहुत ही अच्छा होगा। कीबोर्ड के साथ कंपनी ने प्रोवाइड किया है वो काफ़ी अच्छी बात है, नहीं देते फिर भी चलता, बट दिया है तो वो यूज़ कर लेना, पड़ा रहेगा। बट उतना ऐसा नहीं है, अगर आप गेमर है तो गेमर के लिए माउस बहुत ही यूज़फुल होता है, बट ये माउस आपको बहुत ही अच्छा नहीं लगेगा अगर आप बाइक करते हैं। तो स्टिल चॉइस आपका रहता है कि आपको पसंद आता है या फिर पसंद नहीं आता। ये मेरा ओपिनियन था, आपका ओपिनियन अलग हो सकता है। सो यस, ये मेरा ओपिनियन है। कीबोर्ड बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, बट माउस की बात कर ले तो एवरेज से भी थोड़ा बिलो आपको देखने को मिल जाता है। सो यस गाइस, आज के लिए सिर्फ इतना ही था। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। आप लोगों को भी देखो तो कुछ परेशानी हो इस वीडियो के बारे में, इस चैनल के बारे में, या फिर इस जयपुर यूनिक की गेमिंग कीबोर्ड के बारे में, या फिर गेमिंग माउस के बारे में, देन ऑफकोर्स आप कमेंट में जाके कमेंट कर सकते हैं। आपके सारे के सारे क्वेश्चन के आंसर आपको देखने को मिल जाएंगे। सो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो गाइस। एज ऑलवेज मिलते हैं आपको एक अगले वीडियो के अंदर, तब के लिए बाय बाय।